जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करते हैं स्वस्थ होंगे दोस्तों। टीएसएस इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों आज हमारे पास ये ट्रैक्टर की टेप आई है, ट्रक की सॉरी। तो इसमें दोस्तों ये वॉल्यूम की खरखराहट है। तो वॉल्यूम की खरखराहट या पोटेनियोमीटर कैसे चेंज करते हैं दोस्तों, इस वीडियो में हम पूरा देखेंगे दोस्तों। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं, फिर आपको हम दिखाते हैं कि कैसे इस पोटेनियोमीटर या वॉल्यूम को हम चेंज करेंगे दोस्तों। क्या होता है दोस्तों, इसमें काफ़ी ये डस्ट में चलती भी है और ये काफ़ी इसमें डस्ट हो गई है तो वॉल्यूम ख़राब हो जाती है। चलते चलते बार बार घुमाने से वॉल्यूम ख़राब हो जाती है, तो उसे हमें चेंज कैसे करना है, तो इससे आसानी से आप चेंज कर पाएंगे। अब आप देख सकते हैं इसमें कितना डस्ट है। सबसे पहले तो हम इसे सफाई कर लेते हैं दोस्तों, फिर आपको और जो भी दोस्तों सबसे पहली चीज़, जो भी हमारे चैनल पर नया है तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, और वीडियो पसंद आए दोस्तों तो लाइक करें। देख सकते हैं कितना इसमें डस्ट है। तो प्लीज़ दोस्तों हमें सपोर्ट करिए और सब्सक्राइब करिए। तो चलिए, अब देख सकते हैं हमने इसे सफाई कर लिया। वॉल्यूम के नॉब को हम निकाल लेंगे। तो ये देख सकते हैं नॉब काफ़ी जाम है, तो किसी पेचकस की मदद से हमें इस तरह निकाल लेना। आप देख सकते हैं ये निकल गई है, और इस वॉल्यूम में भी काफ़ी राखड़ लगी हुई है, डस्ट लगी हुई है। तो अब थोड़ी सी सही से सफाई कर लीजिए ताकि इसे ओपन करने में हमें आसानी रहे दोस्तों। तो देख सकते हैं हमने इस नोच पिलास की मदद से इसे सफाई कर लिया है दोस्तों। आप देख सकते हैं वॉल्यूम हमारी निकल चुकी है, और वॉल्यूम पे भी काफ़ी राखड़ या राख जमी हुई है। ये वॉल्यूम क्या है दोस्तों कि कस्टमर ने बताया कि जब इसे हम बजाते हैं तो कभी कभी खरखराहट या एक चैनल छोड़ देता है, कभी एक चैनल पकड़ लेता है। असल में ये डबल चैनल की वॉल्यूम है, तो दोनों चैनल एक ही वॉल्यूम से है दोस्तों, तो हमें यह चेंज करना है। तो आपको हम दिखा दें दोस्तों, इसमें आप देख सकते हैं यह जो वॉल्यूम है दोस्तों, यह हमारी 47, कहने का मतलब 47 के की रेजिस्टेंस वाली वॉल्यूम लगी हुई है। तो 47 के की जगह दोस्तों हम इसमें 100 के का पोटेनियोमीटर या वॉल्यूम लगाएंगे दोस्तों। आप देख सकते हैं ये हमारे पास जो है ये 100 के की है। तो दोनों दोस्तों काम एक ही करेगी, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। तो आप 100 के की भी लगा सकते हैं, 47 के की जगह 100 के, या 100 के की भी लगा सकते हैं। तो चलिए चेंज करने का तरीका देख सकते हैं। चेंज करने के लिए दोस्तों जितने तार लगे हुए हैं हमें एक एक करके छुड़ाने हैं, अन्यथा हम भूल जाएंगे कि कौन सी है। तो आप आसानी से चेंज करने के लिए एक एक वायर, सबसे पहले तो इस वॉल्यूम को दोस्तों, वॉल्यूम पे हम सारे जो 6 पिन हैं उस पर हम शोल्डर वायर को सोल्ड कर लेंगे ताकि हमें जॉइंट करने में आसानी रहे दोस्तों। तो हम रांगा उस पर चढ़ा लेंगे। देख सकते हैं हमने ये सारे 6 पिन पे रांगा हमने चढ़ा लिया है ताकि वायर को आसानी से अब सोल्ड किया जा सके। तो चलिए अब हम इस पर एक एक करके बारी बारी जल्दी से दोस्तों जोड़ देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं हमने एक एक कर धीरे धीरे वायर को जोड़ लिया है। अब इसी तरह हमें सारे वायर को जोड़ना है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम इसे जल्दी जल्दी बारी बारी से सभी वायरों को जोड़ लेते हैं, फिर आपको हम दिखाते हैं कि हमारी वॉल्यूम किस तरह चेंज हुई है। तो देख सकते हैं हमने बारी बारी से एक एक वायर ही हमें छुड़ानी है दोस्तों, और वॉल्यूम को ठीक सामने एक दूसरे के सामने सामने दिशा में ही रख के हमें जोड़ना है ताकि मिस्टेक ना हो दोस्तों। तो हमने इसे थोड़ा सा फास्ट कर लिया है दोस्तों। अब आप देख सकते हैं यह हमारी हो चुकी है। तो एक इस पर घुंडी लगी रहती है, उसे भी दोस्तों हमें तोड़ लेना ताकि आसानी से वॉल्यूम बैठ जाए। अब चलिए हम इसे टाइट कर लेते हैं, फिर दोस्तों हम चेक करेंगे।
अब हम नॉब को भी लगा लेते हैं। तो देख सकते हैं नॉब भी हमारी लग चुकी है दोस्तों। चलिए अब हम सप्लाई को दे देते हैं। इसमें 12 वोल्ट से चलती है दोस्तों। तो देख सकते हैं लाइट भी आ चुकी है और एफएम का ये सिग्नल भी शो हो रहा है। चलिए हम बजा कर भी चेक कर लेते हैं। अब हमारी यूएसबी रीड कर रही है और अब हम स्पीकर पॉइंट को भी लगाकर चेक कर लेंगे दोस्तों। तो देख सकते हैं ये हमारी बज रही है और यह हमारी वॉल्यूम भी एकदम बढ़िया काम कर रही है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अब यह हमारी कंप्लीट हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों अब हम इसे कस लेते हैं। और प्लीज़ दोस्तों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करे बगैर बिल्कुल जाइएगा मत और एक सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। तो वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत हो जाती है। प्लीज़ दोस्तों हमारा 1K सब्सक्राइबर को कंप्लीट करिए ताकि इस तरह की तमाम जानकारी आपको इलेक्ट्रॉनिक से संबंधित हमारे इस चैनल पे मिलती रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों।